तो स्प्लिट होने के उसमें चांसेस हैं, ज्यादा नहीं है। बाहर से फोर्स ज्यादा लगाया जाएगा और स्प्लिट के चांसेस ज्यादा होंगे, तो उसमें स्प्लिट साउंड आ सकता है। समझ में आ रही है बात? और ऐसे ही अगर राइट वेंट्रिकुलर मसल वीक हो, कोई बीमारी सिर्फ इधर ही साइड हो, और ये वॉल्व तब तक क्लोज नहीं होंगे जब तक यहां से ब्लड चला ना जाए। तो ये क्लोज बाद में अगर होगा, सब मिलाकर अगर दोनों के ड्यूरेशन में कोई दिक्कत आई तो दोनों के साउंड अलग अलग होंगे और उसको हम लोग क्या कहेंगे? स्प्लिट कहेंगे। ये जो स्प्लिट है ये ज्यादा प्रोमिनेंट भी होती है, ये ज्यादा प्रोनाउंस्ड भी होती है। प्रोनाउंस्ड, ज्यादा प्रोनाउंस मतलब क्या है कि ज्यादा और ज्यादा डोमिनेट हो स्प्लिट, और क्लियर सुनाई दे स्प्लिट, ये भी कारण है। तो और क्लियर सुनाई कब दे सकती है स्प्लिट, उसका भी एक कॉज है। वो कॉज क्या है? रिस्पायरेटरी फेजेस। कितने रिस्पायरेटरी फेजेस होते हैं? दो, एक एक्सपायरेटरी और एक इंस्पायरेटरी। तो स्प्लिट जो है, जो ये S2 का स्प्लिट है, ये इंस्पायरेटरी फेज में ज्यादा क्लियर सुनाई देता है, ज्यादा देर तक स्प्लिट हो सकता है, इसलिए आपको ज्यादा इंटेंस सुनाई देगा, ज्यादा क्लियर सुनने को मिलता है, और स्प्लिट ज्यादा देर तक बना रहता है। वो क्यों, उस पर हम लोग डिस्कस करते हैं कि ऐसा क्यों होता है कि इंस्पायरेटरी फेज में जो स्प्लिट है वो ज्यादा क्लियर सुनने को मिल सकता है और ज्यादा देर तक स्प्लिट बना रहता है। उसका कारण ये है कि जो ये ब्लड है, यहां से पंप होकर ब्लड कहां जाता है? लंग्स को। थोड़ा और इजी फिगर होना चाहिए। ये हो गया राइट वेंट्रिकल, ये हो गया लेफ्ट वेंट्रिकल्स, और ये हो गया लंग्स। अब अगर कार्डियक साइकिल देखें तो राइट वेंट्रिकल से कहाँ जाता है ब्लड? लंग्स को। और लंग्स से कहाँ चला जाता है? यहाँ, मतलब लेफ्ट वेंट्रिकल में हम लोग मान सकते हैं कि लेफ्ट वेंट्रिकल, क्योंकि साउंड हम लोग पढ़ रहे हैं तो साउंड मेनली कहाँ से रिलेट है? वेंट्रिकल से। अब हम लोग ये इस फिगर में सीखेंगे कि इंस्पायरेटरी फेज में स्प्लिट डोमिनेट क्यों होता है, प्रोनाउंस क्यों रहता है। इसलिए क्योंकि जब आप इंस्पायरेटरी फेज लेते हैं, इंस्पायरेटरी फेज मतलब लंग्स में इंस्पायरेटरी फेज मतलब कि लंग्स एक्सपेंड करेंगे। लंग्स क्या करेंगे? लंग्स एक्सपेंड करेंगे। एक्सपेंड मतलब फैलेंगे। तो लंग्स जब एक्सपेंड करते हैं तो इनके अंदर की जो कैपिलरीज हैं, पल्मोनरी कैपिलरी, जो ये ब्रांचेस हैं, ये ब्रांचेज हैं। अब ये ब्रांचेज क्या, जैसे ये एक कैपिलरी की ओपनिंग है, ये एक कैपिलरी की ओपनिंग है, और जो लंग टिश्यू के पैरेंकाइमाज हैं वो ऐसे इनसे अटैच हैं। पैरेंकाइमल सेल्स इनसे लंग टिश्यू के ओपनिंग से अटैच हैं ऐसे। अब अगर लंग्स को आप एक्सपेंड करोगे तो पैरेंकाइमल सेल्स भी एक्सपेंड होंगे, और जैसे अगर इनको आप
इस टिश्यू को एक्सपेंड करें और जो इनकी ओपनिंग है ये जुड़े हुए हैं तो इनकी ओपनिंग भी तो एक्सपेंड होगी, ये डायलेट नहीं होंगे कैपिलरीज। क्या लगता है? ये जो कैपिलरीज हैं, पल्मोनरी कैपिलरीज हैं, ये क्या होंगे? ये डायलेट होंगे लंग्स के अंदर। तो जब आप सांस लेते हैं, लंग्स को एक्सपेंड करते हैं, तो इनके अंदर की जो कैपिलरीज है, इनकी कैपिलरी के अंदर का डायामीटर स्पेस बढ़ जाता है। और इस स्पेस बढ़ जाने से क्या होगा? जितनी भी कैपिलरीज है सबका स्पेस ओपन हो जाएगा ज्यादा। और जब ओपन होगा ज्यादा तो यहां से ब्लड इसमें इजीली पंप हो पाएगा। यहां से ब्लड इजी पंप होगा। मतलब क्या है कि वेंट्रिकल से, राइट वेंट्रिकल से ब्लड यहां ज्यादा जा रहा होगा लंग्स में। एक्सपेंड लंग्स जब होगा, जब आप इंस्पायरेटरी फेज करते हैं तब, तो जितनी देर तक इंस्पायरेटरी फेज होगा उतनी देर तक लंग्स एक्सपेंड रहेंगे। और जब लंग्स एक्सपेंड रहेंगे तो इनका जो ओपन एरिया है, स्पेस है, ये भी ज्यादा ओपन रहेगा। और इस ओपनिंग के कारण इसमें ब्लड ज्यादा वॉल्यूम में जाएगा लंग्स में। क्लियर है इतना तक? और जब यहां ज्यादा ब्लड जाएगा तो यहां ज्यादा ब्लड फिर आएगा भी, ओवरलोड होगा। इस समय ओवरलोड क्या, लोडिंग ज्यादा होगी इंस्पायरेटरी फेज में। और इस कारण से यहां जितना भी ब्लड होगा, अगर इंस्पायरेटरी फेज की बात करें तो ये जब एक्सपेंड रहेंगे तो यहां पूरा का पूरा ब्लड इजीली जा रहा होगा। तो वेंट्रिकल्स अपने इस ड्यूरेशन में, इंस्पायरेटरी फेज में ब्लड इजीली भेजते रहते हैं यहां से। दूसरा कारण क्या है कि अगर इस एरिया के इनका जो डायामीटर है, इनको बढ़ा के रखा जाए तो यहां का प्रेशर कम हो जाएगा या बढ़ जाएगा? वेनस प्रेशर, जो वेनस प्रेशर है जिसको हम लोग 20 mmHg मान लेते हैं, तो 20 mmHg का जो ये वेनस प्रेशर था, ये क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा अगर इनको डायलेट कर दिया जाए तो। और जो ये वॉल्व्स क्लोज होते हैं, पल्मोनरी वॉल्व खासकर जो क्लोज होता है, वो कैसे क्लोज होता है? ब्लड के रिवर्स फ्लो से। ब्लड के रिवर्स फ्लो से क्लोज होते हैं। अब अगर ये 20 mmHg फॉल होकर 10 mmHg हो जाए इंस्पायरेटरी फेज में, क्यों? क्योंकि डायलेट हो गए हैं आगे वेन्स। तो जो 20 mmHg में प्रेशर जल्दी आकर इसको क्लोज कर देता था, 10 mmHg है तो इस 10 mmHg को समय लगता है उस वॉल्व को क्लोज करने में। जैसे आप कोई टाइट दरवाजा है और उसको आप दोनों हाथ से प्रेस करें तो हो सकता है उसको आप जल्दी बंद कर दें, लेकिन आप एक ही हाथ से बंद करें तो हो सकता है उसमें कुछ सेकंड्स में अंतर हो जाएगा बंद होने में। तो अगर प्रेशर कम कर देंगे आप उस पर, तो आप उतने जल्दी उसको बंद नहीं कर सकते हैं। समझ में आ रही बात मेरी, या मैं अपने आप को पढ़ा रहा हूं? तो इंस्पायरेटरी फेज में अगर कहीं स्प्लिट है तो वो स्प्लिट इंस्पायरेटरी फेज में इसलिए और प्रोनाउंस हो जाती है, और एक्सपायरेटरी फेज में उतना प्रोनाउंस नहीं रहेगा। जैसे आप स्टेथो रखोगे और पेशेंट के सांस लेने के फेजेस पे ध्यान दोगे कि लंग्स जब एक्सपेंड कर रही है तो स्प्लिट कैसी है, और लंग्स जब एक्सटेंड कर रहे हैं, क्लोज हो रहे हैं, तब स्प्लिट कैसा है। दोनों की क्लियरिटी में अंतर मिलेगा। हो सकता है स्प्लिट आपको दोनों फेज में मिले लेकिन क्लियरिटी में अंतर मिलेगा, टाइम ड्यूरेशन में अंतर मिलेगा। जब लंग्स कॉन्स्ट्रिक्शन में होंगे तब हो सकता है स्प्लिट आपको शॉर्ट पीरियड पे मिले। जैसे अगर हम लोग
लंग्स को कॉन्ट्रैक्शन में माने तो हो सकता है आपको इस हो, जैसे आपने एक लब पाया, फिर डब, अब डब में आपको स्प्लिट है, फिर लब, फिर आपको डब, फिर स्प्लिट, 2 साउंड, कुछ ऐसा है। तो ये मान लेते हैं कॉन्ट्रैक्शन में है, लेकिन अगर ये डायलेशन में होगा तो ये स्प्लिट की जो टाइमिंग है ये बढ़ जाएगी, ये इतने शॉर्ट नहीं रहेंगे, ये वाला जल्दी बंद हो जाएगा यहां वाला, और ये वाले को समय लगेगा। क्यों? क्योंकि यहां पर प्रेशर कम है, तो स्प्लिट और क्लियर मिलेगा, स्प्लिट की टाइम ड्यूरेशन बढ़ जाएगी। और स्प्लिट का मतलब क्या है? किन साउंड्स के बीच में स्प्लिट? S1 और S2 के बीच में स्प्लिट। किन साउंड्स के बीच में स्प्लिट? P1 नहीं, P2 और A2 के बीच में स्प्लिट। किन के बीच में स्प्लिट? S2 के बीच में स्प्लिट। और स्प्लिट किसका? P2 और A2 का स्प्लिट। जो साथ में आने चाहिए वो अलग अलग साउंड जनरेट करने शुरू करते हैं, तो 2 साउंड जनरेट मिलती है। जो ऑलरेडी हमें पता है कि 2 साउंड होती है, लेकिन हमें नॉर्मली सुनाई देती है एक, और वो एक ही सुनाई देनी चाहिए। लेकिन अगर स्प्लिट होनी शुरू हो जाती है, अलग अलग साउंड आनी शुरू हो जाए, कि आपने जैसे मान लो आपने सुना लुक डुप, लुक डुप, लुक डुप, लुक डुप, ये नॉर्मल। लेकिन स्प्लिट है, मान लो S2 में स्प्लिट है, तो लुक ड्रप, लुक ड्रप, लुक ड्रप, लुक ड्रप। ये जो ड्रॉप है ये स्प्लिट है। ये क्या होना चाहिए? डुप, एक ही साउंड आनी चाहिए, लेकिन ये क्या है? डिवाइड हो रही है। ये साउंड क्या होना चाहिए? एक, लेकिन ये जो डुप है ये क्या होगा? ड्रप, मतलब ये डिवाइड है, इसमें बहुत सारी ध्वनियां आ गई हैं, बहुत सारे साउंड्स आ गए हैं, तो इनको कहा जाता है स्प्लिट साउंड। और लुप आपको क्लियर है, मतलब S1 क्लियर है, वहां स्प्लिट नहीं है। अगर S1 में स्प्लिट आने लगा, मतलब फिर वो तो उसमें कोई कारण चल रहा है, लेकिन अगर यहां स्प्लिट है, S2 में स्प्लिट है, तो स्प्लिट मेनली इस कारण से हो सकते हैं, इन्हीं कारणों से हो सकते हैं। फिजियोलॉजिकल कॉजेज जो हैं वो 3 कॉजेज ये हैं। पहला कॉज कौन सा है? स्ट्रॉन्गर मसल ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकल। दूसरा, मोर प्रेशर इन द ऑर्टा। तीसरा, लेस प्रेशर इन द पल्मोनरी आर्टरी। क्लियर? तो ये सब हैं थोड़े स्प्लिट के कॉजेस। फिर बात करते हैं थोड़ा सा और, कुछ अंतर थोड़े और होते हैं S1 और S2 में। और क्या अंतर हैं? थोड़ा और डीप पढ़ते हैं। अगर वॉल्व से आप ध्यान दें, अगर आप वॉल्व पे ध्यान दें तो ये हो गया राइट वेंट एट्रियम, और फिर यहां से वेंट्रिकल, ये वेंट्रिकल्स हो गए। यहाँ हो गए लेफ्ट एट्रियम, और ये वेंट्रिकल्स हो गए, ये वेंट्रिकल्स हो गए। तो वॉल्व नंबर 1, वॉल्व नंबर 2, ये हो गए M1 मिट्रल, और ये हो सॉरी ट्राइकस्पिड, ये हो गया T1, और ये हो गया M1 मिट्रल। 2 वॉल्व और हैं, एक तो पल्मोनरी और दूसरा ऑर्टी। तो यहां से पल्मोनरी डिवीजन भी कर लेते हैं।
यहाँ से पल्मोनरी डिवीजन। अब पल्मोनरी यहाँ से एक आर्टरी है, पल्मोनरी आर्टरी जो यहाँ से बाहर जाती है, और यहाँ एक वॉल्व है, ये वॉल्व है, और ऐसे ही एक आर्टा है, ये भी बाहर जाता है, और यहाँ भी एक वॉल्व है जो आउटसाइड ओपनिंग है। ये 2 वॉल्व है, 4 वॉल्व हो गए। अब मैं बताना ये चाह रहा हूं कि जो एवी वॉल्व्स हैं ये और जो सेमी ल्यूनर वॉल्व्स हैं जो आर्टरीज में खुलते हैं, इन दोनों के साइज में डिफरेंस है, इन दोनों के डायमीटर में डिफरेंस है। जो ज्यादा दूर तक डायमीटर में है वो कौन से वॉल्व्स हैं? एवी वॉल्व्स। ज्यादा बड़ा डायमीटर जिनको मिला हुआ है, ये जो डायमीटर है ये किसका है? एवी वॉल्व का डायमीटर है, एवी वॉल्व्स का, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व इनका। और जो सेमी ल्यूनर वॉल्व है इनके डायमीटर छोटे हैं, इनकी ओपनिंग उतना ज्यादा ओपन नहीं है, उतना ज्यादा वाइड नहीं है, इनकी ओपनिंग लगभग हाफ है, उनके ओपनिंग से कम है, डायमीटर कम है। अब डायमीटर क्यों मैं बता रहा हूं, इसके भी पीछे कारण है। जो यहाँ का लीफलेट्स हैं, जो यहाँ के लीफलेट्स हैं, ये क्या है? बाहर की तरफ ओपन होते हैं, और ये बाहर मतलब इनसाइड ओपनिंग इनकी है, और इनकी आउटसाइड ओपनिंग है, ये इनसाइड ओपनिंग इनकी है, और यहां आउटसाइड ओपनिंग है। अब आप जानते हैं कि साउंड जनरेशन की जेनेसिस क्या है? क्या है? ये आपस में टकराते हैं, वाइब्रेशन होता है, तो वो वाइब्रेशन ट्रांसफर होता है थोरेसिक केज तक, जिसको हम लोग सुनते हैं। मतलब क्या है कि लीफलेट्स का वाइब्रेशन होना जरूरी है, तभी साउंड जनरेट होगी। और साउंड के ड्यूरेशन की अगर बात करें, टाइम ड्यूरेशन की, तो S1 और S2 में एक साउंड का ड्यूरेशन थोड़ा ज्यादा होता है, एक साउंड का ड्यूरेशन थोड़ा कम होता है। एक साउंड ज्यादा इंटेंस है, एक साउंड कम इंटेंस है। इंटेंस मतलब वॉइस, वॉल्यूम। इसमें अंतर है, और ये क्यों है ये जानना है। आपके पास 2 ड्रम हो, एक ड्रम सेट ये है और एक ड्रम सेट ये है, ये ड्रम सेट्स हैं। आप अगर इस पे हिट करते हो तो ज्यादा तेज वॉइस आएगी या इस पे? क्योंकि ध्यान से सुनना, क्योंकि इस ड्रम से भी वॉइस तब आती है जब इस पर लगा हुआ पर्दा, इस पर लगा हुआ टाइट बैंडेड पर्दा जो है ये वाइब्रेट होता है, उसकी ध्वनि आप सुनते हैं, तब आपको आवाज आता है। वही वाइब्रेशन यहां भी हो रहा है, जो ये वाइब्रेशन यहां है। तो इसमें 2-3 बातें हैं। एक तो है टाइम, टाइम मतलब ड्यूरेशन। एक क्या है, ये क्या है? ड्यूरेशन। दूसरा ड्यूरेशन, दूसरा वॉल्यूम, तीसरा
फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी और वॉल्यूम सेम है। फ्रीक्वेंसी मतलब पतली आवाज या मोटी आवाज। जिसकी जितनी हाई फ्रीक्वेंसी होगी, जिसकी जितनी हाई फ्रीक्वेंसी होगी उसका जो वॉइस है, उसका जो एक साउंड है वो क्या होगा, पतला होता चला जाएगा। जैसे लड़कियों का साउंड में हाई फ्रीक्वेंसी या लो फ्रीक्वेंसी है, हाई फ्रीक्वेंसी साउंड है, हाई फ्रीक्वेंसी। जेंट्स में लो फ्रीक्वेंसी साउंड है। लेकिन अगर दोनों को तेज बोलने के लिए कहा जाए, झगड़े की बात नहीं कर रहा हूं मैं, नॉर्मली अगर तेज चिल्लाने के लिए कहा जाए, किसी को बुलाने के लिए कि दूर खड़ा हो उसको बुला दो, तो फ्रीक्वेंसी भले ही फीमेल की बहुत ज्यादा है वॉइस की, लेकिन जो लाउड स्पीकिंग है, जो लाउड साउंड है वो जनरेट होगा मेल के फेरिंग से, क्योंकि इनका फेरिंग्स वाइड है फीमेल के कोरिलेशन से, साउंड बॉक्स इनका वाइड है नॉर्मली। अब मैं बस ये पुट करना चाहता हूं दिमाग में कि फ्रीक्वेंसी हाई होने का मतलब नहीं है कि साउंड बहुत लाउड हो सकता है। वॉइस ऑफ करो, किसी का वॉइस ऑन है। फ्रीक्वेंसी हाई होने का मतलब नहीं है कि साउंड लाउड होगा, और फ्रीक्वेंसी लो होने का मतलब नहीं है कि साउंड लो होगा। दोनों अलग अलग बातें हैं। हो सकता है कि कोई धीरे धीरे बात कर रहा है लेकिन उसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है। जैसे फीमेल्स अगर मान लो स्लो बोल रही हैं तो उनकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है तब भी, और अगर वो तेज़ बोलती हैं तब भी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है। फ्रीक्वेंसी से मतलब नहीं है।